भीषण गर्मी ने जहां हर किसी का हाल बेहाल कर रखा है, इससे लोगों के कान तो सूखते हैं, पशु पक्षियों को भी पीने का पानी नहीं मिलता। इसको ध्यान में रखकर हिंदुवादी संगठन विहिप ने सोमवार को 500 परिंदे बांटे। विहिप की ओर से नई सड़क पर घरों में परिंदों का वितरण किया गया ताकि बेजुबान पक्षी इन परिंदों से अपना कंठ गीला कर सके। इधर शहर में इन दिनों विभिन्न संगठनों की ओर से परिंदे लगाए जा रहे हैं। इसी को ध्यान में रखकर विहिप ने भी परिंदों का वितरण किया ताकि इस भीषण गर्मी में पक्षियों को पीने का पानी मिल सके।